मिया हर मोबाइल डिउटी खाई तंगमानी जराव एनसीनगर बॉर्डर रोड धनपुरनी इ बाटा गानाव नायथुबि मानखा 40 बटल एस्कप सिराप ताई मानखा 4900 टा टेबलेट फियाबा आबो साबुनि साइमानियाखौ पुलिस रायजोनो रगै कायसा केस जासाखा सुनामुरा थानाव ताबो सुनामुरा थानानि बखातै नायथुबना जेंगि दङ अ फेकजोंनि मानै साबुनि नै आबरमुनो सावि खानारखा ओसि ताई मानजाकमानि मानैनि हातिव रांमारि 5,50,000 गानहैबो सायखानारखा रायजा जातै मानै याकुन ख्लाय मानि ताबो बच्चयाखौ जेसपन मानजाकदि आबनो साना थांके हास्तेव ताबो नेसा जुक्त त्रिपुरा हाय नि बिरनि दलक सामा हायनि उनि दंखा हास्तेनि हालो আমাদের সোনামুড়া থানার অন্তর্গত যে দনপুর বর্ডার রুট আছে পুরানো ইটভাটার সংলগ্ন এবং এনসিনগর বর্ডার রুটে টহল দেওয়ার সময় কিছু নার্কোটিক্স ড্রাগস এবং কসমেটিক ড্রাগস উদ্ধার করা হয়। এর মধ্যে ছিল এসকপ 40টি এবং টাপান্টোডাল ট্যাবলেট, যেগুলি কাউন্ট করলে দেখা গেল 4900টি। তো এগুলি সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে এগুলি সিজ করা হয় এবং আমরা সোনামুড়া থানাতে ইনকোয়ারি স্টার্ট করি যে এগুলির প্রকৃত মালিকানাকে এবং এগুলির সঙ্গে এই স্মাগলিংয়ের সঙ্গে কারা যুক্ত আছেন। তো যাদেরই আমরা যুক্ত থাকার প্রমাণ পাওয়া যাবে আমরা অবশ্যই তাদের এগেনস্টে লফুল অ্যাকশন নেব। আর এগুলি মোস্ট প্রবাবলি যে পাচারকারীরা আছে তা বাংলাদেশে পাচারের উদ্দেশ্যে এগুলি এখানে लुकायित अवस्था রেখেছিলেন। थैंक यू। हमारा सोनामुड़ा पीएस के अंतर्गत जो धनपुर बॉर्डर रूट है, ये जो पुराना ब्रिक्स इंडस्ट्री है उसका नज़दीक और एनसीनगर बॉर्डर रूट में पेट्रोलिंग के वक्त कुछ नार्कोटिक ड्रग्स और जो कॉस्मेटिक ड्रग्स है वो मतलब रिकवरी किया है। तो ऑन द स्पॉट ये जो है सीज किया गया है एज ऑन क्लेम, जिसमें टोटल एस्कप था 14 और जो टैपांटोडल टैबलेट ये टोटल था 4,900। तो ये आफ्टर ऑब्जर्विंग ऑल लीगल फॉर्मेलिटी से ऑन द स्पॉट सीज किया गया है और हमारा सोनामुड़ा पीएस में इसी सिलसिले में इंक्वायरी स्टार्ट हो चुका है कि इसका जो एक्चुअल ओनर कौन है और इसमें कौन कौन शामिल है। तो जो भी इसमें शामिल पाने का कोई एविडेंस मिलता है हम लोग ज़रूर उन लोगों के खिलाफ लॉफुल एक्शन लेंगे। और ये जो स्मगलर लोग हैं ये बांग्लादेश में स्मगलिंग करने के लिए ये बॉर्डर के नज़दीक हाइड करके रखा था। तो हम लोग ये देख रही है कि इसमें जो भी शामिल होगा हम लोग ज़रूर उन लोगों के खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई हम करेंगे। और ये जो ऑपरेशन है ये हमारा जो 81 बटालियन बीएसएफ है और साथ में जो सोनामुड़ा पुलिस स्टेशन है मिलके किया है। थैंक यू।